तो भैया देखो आज मैं आ गया हूँ रेलवे स्टेशन पे। आज आपने देख लिया रेलवे स्टेशन है चांदपुर सियाऊ। लो जी भैया इधर को आ जाओ। रेलवे स्टेशन है चांदपुर सियाऊ और आज हमने रख दिया यहाँ पे गिफ्ट बहुत ही जबरदस्त वाला। ये भैया हमारे हिंदुस्तान की पहचान आर्मी आर्मी आर्मी। तो मेरे भाइयों मैंने रख दिया यहाँ पे ये आर्मी वाली नेक बैंड जिसका घंटे देखो बैकअप कितना होता 30 डे। मेरे भाइयों क्या है 30 डे घंटे लिखा हुआ इसका। और देखो मैंने रख दिया यहाँ, ये बिल्कुल मैंने यहाँ छुपा कर रखी है यहाँ। आप इसे बिल्कुल ले जा सकते हैं और हमें वीडियो को मेंशन कर देना स्टोरी पर लगाकर, ठीक है मेरे भाई। और जिसको मिले लाइक सब्सक्राइब और भैया फॉलो कर लो भाई। मेरी जो चाहते हैं मैं जो गिफ्ट रख रहा हूँ वो फॉलो करने के लिए रख रही हूँ। मुझे और कोई लालच नहीं है मेरे भाई। धन्यवाद।